अच्छा जी, आज सिर्फ 20 रुपए के अंदर हम आपको बैटरी रिपेयर करने का तरीका बताएंगे। पहले वाली बैटरी का नंबर भी आप देख लेना और बैटरी भी देख सकते हैं, करंट बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है वीडियो आपने पूरी देखनी, कोई बंदा वीडियो स्किप ना करे, क्योंकि बैटरी अगर न्यू लेने जाएँ 1400 से 1500 रुपये की है बैटरी। हम जो है सिर्फ 20 रुपए के अंदर एक केमिकल इसके अंदर बना के डालेंगे और आपको बैटरी ठीक करने का तरीका बताएंगे। सबसे पहले आपने जो बैटरी के ऊपर 6 ढक्कन लगे होते हैं ये खोल लेने। उसके बाद दोस्तों हमने जो है इसको अंदर से पहले अच्छी तरह साफ़ करना। जो भी इसके अंदर कार्बन है वो अच्छे तरीके से हम साफ़ करेंगे। ढक्कन देख सकते हैं 6 ढक्कन है। इसके पहले जो है इसके अंदर जो भी पुराना तेज़ाब है वो आपने निकाल देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास पंप है, घर में पानी का प्रेशर अच्छा है, तो आपने अच्छी तरह इसके अंदर प्रेशर मारना है और अपना हाथ मुंह बचाना, यानी कि ये नहीं हो आँखों में आपके चले जाए, क्योंकि ये जो बैटरी के अंदर से निकलता है ये काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह पानी होता है। तो ये आपने मुंह, हाथ, आँखें बचानी है ताकि ये आपको जो है नुकसान ना दे। तो आपने जो है इस तरह से दोस्तों 5 से 7 मिनट मेहनत करनी है। पहले इसके अंदर से जो भी जंग वगैरह जो भी डस्ट है इसके अंदर से अच्छी तरह निकाल लेनी। उसके बाद दोस्तों हमने जो है इसके अंदर केमिकल अप्लाई करना है, वो भी मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप ये देखें, ये मैं आपको पी के दिखा रहा हूँ, ये सादा पानी है, ये कोई ना समझे कि पहले से केमिकल बना हुआ था। ये पानी है, इसके अंदर ये देखें हम जो केमिकल मिक्स करें, इसके आगे चल के मैं आपको नाम भी बताऊँगा। ये केमिकल हमने इसके अंदर मिक्स कर देना है। इससे होगा क्या कि बैटरी जो हमारी डेड हो चुकी है ये उसको फ़ौरन से दोबारा चार्जिंग के काबिल करेगा। फिर आपने जो है इसको बराबर निशान के हिसाब से अपनी बैटरी के हिसाब से पुरानी को बोतल ले लेनी तेज़ाब वाली, या आपके पास घर में इंजेक्शन वगैरह मौजूद हो उसके अंदर भर के आपने इसको दोबारा से बैटरी के अंदर डालना है। बैटरी के ऊपर 2 तरह के निशान होते हैं, एक तरफ लिखा होता है अपर, एक तरफ लिखा होता है लोअर। यानी कि आपने अपर तक इसके अंदर पानी डालना, ज़्यादा डालेंगे तो बैटरी का टांका भी टूट सकता है। तो आपने ये जो है ये बैटरी के अंदर तेज़ाब डालना है दोबारा, जो हमने केमिकल बना के डाला है। तो ये तेज़ाब ही बन जाता है दोस्तों। टाटरी डाल के पानी के अंदर जब हम इसको अप्लाई करेंगे तो ये तेज़ाब की शक्ल अख्तियार कर लेता है। इसके अंदर जो हमने अप्लाई किया वो है टाटरी, वो पंसार से 20 रुपए की आपको मिल जाएगी। दोस्तों काइंडली अगर वीडियो को अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो शेयर ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, फॉलो भी कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो भी आपको मिल सके। 5 से 7 मिनट चार्जिंग करने के बाद ये देख सकते हैं ये वही बैटरी है। आप माशाल्लाह देखिए बल्ब चलना शुरू हो गया है। अब जो है बैटरी का सीरियल नंबर दोबारा मैं दिखा रहा हूँ, जिन दोस्तों ने पहले देखा वो दोबारा फिर देख रहे। तो दोस्तों काइंडली इस वीडियो को ज़रूर आपने शेयर करना है। ये है दोबारा जो है सीरियल नंबर, आपने ज़रूर देखना है। ये देखें ये जो चीज़ें हमने बना के डाली, ये देखें ये सीरियल नंबर है, ये आप नोट कर लें और पीछे भी वीडियो स्टॉप करके नोट कर सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया, वीडियो को शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज़।